नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव और आप देख रहे हैं जी टेक्स। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाने वाला हूँ सैमसंग J7 मैक्स की या फिर सैमसंग ऑन मैक्स की, जो कि फ़्लिपकार्ट पे इसकी प्राइस 16,990 की है। तो हमने ये ऑफलाइन लिया है 17,000 में, तो ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं है। तो हमने किंग्स इलेक्ट्रॉनिक्स से लिया है। तो यहाँ पे है kingselectronics.in, ये बदलापुर, नेदर, पनवेल और जहाँ पे है आप देख सकते हैं। तो आप ले सकते हैं, यहाँ पे आप सस्ते में कोई भी इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंस ले सकते हैं। तो ऑन 7 या J7 मैक्स में आपको क्या मिलता है, चलिए देखते हैं। तो आपको सैमसंग पे मिनी मिलता है, जो कि आप पे कर सकते हैं सैमसंग के थ्रू, मोबाइल से थ्रू कोड, जैसे पेटीएम यूज़ करते हैं आप। तो आपको 13 मेगापिक्सल का रेयर और फ्रंट कैमरा मिलता है, दोनों में आपको फ्लैश लाइट मिलती है और 4 GB रैम है आपको दी हुई है। और जो प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पे आपको 64 बिट्स पे ऑक्टा कोर का प्रोसेसर मिलता है, जो Helio P20 पे बेस्ड है। और इसकी बैटरी जो है वो 3300 mAh की है, जो कि फास्ट चार्ज नहीं करती, पर आपको फुल डे का बैटरी बैकअप मिल सकता है। तो इसकी जो डिस्प्ले है वो 5.7 इंच का डिस्प्ले है, सुपर एमोलेड डिस्प्ले जो सैमसंग का मिलता है। तो साइड में आप देख सकते हैं कुछ दिया नहीं है, सिर्फ कंपनी का जो मैन्युफैक्चरिंग डेट वगैरह सब जो है वो दिया है। और यहाँ पे सैमसंग की जो मैक्सिमम रिटेल प्राइस है वो दिखी है आपको 21,300, जो कि बहुत ही ज़्यादा है। तो चलिए, हमने बॉक्स को तो अनबॉक्स कर ही लिया था, सील हमने दुकान में ही ब्रेक किया था। और अभी आपको अनबॉक्स करके दिखाते हैं। तो लो जी, ये है सैमसंग का J7 मैक्स या फिर ऑन मैक्स। तो मोबाइल दिखने में काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का लग रहा है। और हम इसको साइड में रख देते हैं और बॉक्स के अंदर देखते हैं क्या कुछ मिलता है हमें। तो आपको मिलता है क्विक स्टार्ट गाइड, आप पढ़ सकते हैं अगर आप चाहते हो। तो इसमें सब कुछ मोबाइल के डिटेल्स वगैरह दिए होते हैं। और हम यहाँ पे मिलता है हमें चार्जर सैमसंग का, जो कि नॉर्मल चार्जर, इसका आउटपुट आप देख सकते हैं 5.0 और 1.55 एम्पियर का आउटपुट है, जो कि नॉर्मल चार्जर है ये। और आपको यहाँ पे माइक्रो USB टू USB केबल मिलती है, जो कि नॉर्मली है, आप चार्जिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं और डाटा सिंकिंग के लिए। और हमें मिलता है हेडफोन्स, जो कि नॉर्मल चीप क्वालिटी के हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे प्लास्टिक के। तो ये कॉमन सी चीज़ें मिलती हैं। और आपको यहाँ पे सिम इजेक्टर टूल पिन भी मिलती है, जो कि सिम आप डाल सकते हैं। तो इसको हम साइड में रख देते हैं और मोबाइल की तरफ बढ़ते हैं। तो ये है मोबाइल सैमसंग का। तो हम इसे ओपन करते हैं। तो ये है मोबाइल, फुल एल्यूमिनियम बॉडी केसिंग, जैसे मेटल की फीलिंग आती है आपको। और ये दिखने में कुछ C7 Pro जैसा है। और इसका कैमरा आप देख सकते हैं 13 मेगापिक्सल का है और नीचे सिंगल LED फ्लैश लाइट दी है। तो साइड में आपको मिलता है ये पावर बटन, यहाँ पे स्पीकर्स मिलता है और नीचे की तरफ चार्जिंग पोर्ट है, हेडफोन्स दिया 3.5 mm का। और कार्ड इंसर्ट करने के लिए सिम ट्रे मिलता है। और यहाँ पे माइक्रो SD ट्रे मिलता है, जो कि आप दोनों यूज़ कर सकते हैं एट ए टाइम, 2 सिम और एक मेमोरी कार्ड। और यहाँ पे आपको मिलता है वॉल्यूम अप डाउन बटन्स। तो हमने बूट तो कर ही लिया था, सिर्फ स्टार्टअप करना था, तो इसको हम कंप्लीट करते हैं। तो सैमसंग ऑन मैक्स जो है वो फर्स्ट बूट हो चुका है। तो चलिए हम इसकी फ़र्स्ट बूट की जो रैम अवेलेबिलिटी है वो चेक करते हैं। तो 2 GB अवेलेबल मिलती है और सिस्टम ने 1.6 GB यूज़ कर रहा है। तो 4 GB में से आपको 2 GB फ्री मिलती है, जो कि अच्छी बात है और आपको आगे मिलती रहेंगी। तो ये था सैमसंग गैलेक्सी ऑन मैक्स या J7 मैक्स का अनबॉक्सिंग रिव्यू। तो इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो ज़रूर से लाइक बटन को हिट कीजिए। अगर आपका कोई सवाल है तो प्लीज़ कमेंट डाउन बिलो। डू शेयर दिस वीडियो एंड डू सब्सक्राइब टू जी टेक्स।